Hello viewers, today we are out on the streets। ये बॉक्सिंग डे के बाद का दिन है, क्रिसमस के नेक्स्ट डे बॉक्सिंग डे था कनाडा में। तो ऑन्टेरियो में एक एडवाइजरी दी गई थी कि देयर विल बी वेरी बिग स्नोफॉल। तो आप देख सकते हैं 3 से 5 इंच घर के बाहर स्नो। तो अपना वाकवे तो भाई साहब ने साफ़ कर दिया, लेकिन कुछ रह गया, ये भी करना पड़ता है। नहीं करेंगे तो पेनल्टी और फाइन वगैरह। अब ये इन्होंने भी नहीं किया है, नेक्स्ट डे इन्होंने भी नहीं किया है। हो सकता भी सुबह है कर लेंगे, नहीं करेंगे तो दे इनवाइट पेनल्टी। तो आप देख सकते हैं देयर इज़ टू मच स्नो एवरीवेयर और leaves gone after fall, season of fall. So it is very brilliant. Of course the atmosphere is very cool, -7 degree इस टाइम। तो एक बात और, जो आइस एक्यूमुलेट हो जाती है 1-2 दिन बाद वो ये पत्थर बन गई, इसको हिला भी नहीं सकते। ये आप देख सकते हैं, दिस इज़ कन्वर्टेड इनटू स्लैब ऑफ आइस एंड द रेस्ट इज फ्रेश स्नो। तो आप देख ही सकते हैं। तो इस पर हम चल रहे हैं और ये भी कम से कम 3 से 5 इंच की स्नो है। वाकई बिल्कुल ही ग्रीनरी के साथ मिल गया है। तो लो जी, ये बॉक्सिंग डे की स्नो देख लो आप। जो किनारे पे है वो पत्थर बन गई, आइस बन गई। और जो सड़क पर अभी उठाई नहीं उन्होंने, तो ये सड़क पर है 3 से 5 इंच। अब इस पर चलने के लिए आप देख सकते हो तो व्यूअर्स मौसम का मजा लीजिए।